जब आप क्रोध में ऐसी बातें कह देते हैं जो कहना आवश्यक नहीं होता, वो बातें वापस नहीं ली जा सकती। हम कई बार क्रोध में अपनी भावनाओं में इतने बह जाते हैं कि सामने वाले व्यक्ति के भावनाओं के बारे में कभी सोचते ही नहीं। इसीलिए कभी भी कुछ भी कहने से पहले 100 बार सोचें कि जो आप कहने जा रहे हैं क्या आप उसे वापस ले सकते हैं, और अगर नहीं ले सकते तो क्या वो शब्द इतने अच्छे हैं कि किसी व्यक्ति को बुरे ना लगे। इसीलिए हमेशा याद रखें, कुछ भी कहने से पहले